हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रीडम फ्रॉम हॉस्पिटल डॉक्टर दरवेश की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरवेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों, मैं डॉक्टर दरवेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल फ्रीडम फ्रॉम हॉस्पिटल में। दोस्तों, आज एक खास टॉपिक आपके लिए लेकर आया हूं। जो लोग भी घुटने दर्द से बहुत ज़्यादा परेशान हो, ग्रेड 2 ग्रेड 3 तक भी पहुंच गए हो, दर्द से पूरा करारते हो, सुबह शाम रात में नींद नहीं होती और सुबह चल नहीं पाते हो, उनके लिए आज एक लाजवाब इलाज लेकर आया हूँ। खास करके जिनका कार्टिलेज बिल्कुल घिस चुका है और उन्हें बेहद दर्द होता है, खड़े होने में तनाव होती है और चलने में तो बेसहारा हो जाते हैं, सहारे के बिना तो टिक नहीं पाते, खड़े नहीं हो पाते, उनके लिए रामबाण उपाय दोस्तों आज मैं बताऊंगा। बस आपको करना है और इसका फ़ायदा दोस्तों लेना है। घुटने से कटकट की आवाज़ आती है, घुटने की हड्डी पे आपकी गैप बन गई है, आपका बैलेंस नहीं हो पा रहा है, घुटने के नसों में आपको काफ़ी खिंचाव और तनाव हो रहा है, इसके साथ साथ मांसपेशी आपकी खींच रही है, आप बिल्कुल स्ट्रेंथ नहीं ले पा रहे हो। और ख़ास करके जो ओल्ड एज के लोग हैं, जिन्हें ये समस्या बहुत दिनों से पीड़ित हैं, एक बार इसको अप्लाई करके देखें। 1 या 1.5 महीना कम से कम करोगे तभी आप जान पाओगे कि आपको कितना बढ़िया लगता है। पहला जो दोस्तों टिप्स है, रोज़ सुबह नियमित खाली पेट में याद करके 1 चम्मच मेथी का पाउडर में 1 ग्राम कलौंजी मिलाकर गुनगुने पानी के साथ दोस्तों लेना है। इस मिश्रण को चाहे तो दोपहर और रात के भोजन के बाद भी आधा चम्मच ले सकते हैं अगर आपको ज़्यादा दर्द है दोस्तों। इससे आपको जो जॉइंट्स है ये मजबूत होगा और जो गैप है उसके कारण आपको जो दर्द हो रही है, जो तनाव हो रही है, और ख़ास करके जिन्हें घुटने में कट कट करके आवाज़ हो रही है और कार्टिलेज जिसकी घिस रही है, उसमें लाभ होगी। और उसके साथ साथ सबसे बड़ी बात है दोस्तों, डायबिटीज़ भी कम हो जाएगी। पॉइंट नंबर 2 यानी टिप्स नंबर 2 आपको अब देना चाहता हूँ। किसी मुलायम कपड़े को गर्म पानी में भिगो लें और इसे निचोड़कर इस कपड़े से घुटने की हल्का हल्का दोस्तों सिकाई करें। मुलायम कपड़े से गर्म पानी, सिंपल गर्म पानी दोस्तों, इससे अगर आप करोगे दिन में 2 बार या 3 बार, तब भी दोस्तों लाभ होगी। कई बार कहा जाता है जैसे टिप्स में आपको नमक मिला के करनी है, मगर मैं आपको कह रहा हूँ सिर्फ गर्म पानी में तौलिया डाल के छोटा सा उसमें निचोड़ के हल्का हल्का आप इसमें सिकाई कर सकते हो। इसी समय में अगर आप देखते हो कि आपको बहुत ज़्यादा जगह गर्म लगता है तो दोस्तों आप एक बर्तन में आइस डाल के ठंडा पानी भी कर लेना, छोटा तौलिया उसमें भी डाल लेना, यानी एक बारी आप गर्म कर लो और एक बारी आप इसमें ठंडा सिकाई कर लो। हमेशा याद रखें, आप अगर ठंडे कपड़े से सिकाई शुरू करते हो तो उसको गर्म में ख़त्म कर लेना, और अगर गर्म से शुरू किए हो तो ठंडे में ख़त्म कर लेना। अदरवाइज सिंपल आप गर्म पानी से इसकी सिकाई कर सकते हैं। तीसरी बात जो है, खाने में गर्म तासीर वाले चीज़ें जैसे दालचीनी, जीरा, अदरक और हल्दी आदि का अधिक इस्तेमाल करें, यानी 30% क्वांटिटी आप दोस्तों इसमें आप बढ़ा सकते हो। इसके सेवन से घुटने में जो सूजन रहता है वो काफ़ी कम हो जाता है, यानी एंटी इन्फ्लेमेटरी चीज़ें ये सब है। इससे आपको दर्द भी कम होगी और दोस्तों घुटने वगैरह की सूजन भी कम होगी। मेथी का दाना, सौंठ और हल्दी बराबर मात्रा में दोस्तों मिला लें। इस मिश्रण को तवे पर अच्छे से भून लें, फिर पीस कर पाउडर बना लें। अब इस पाउडर का नियमित सुबह शाम भोजन के बाद गर्म पानी के साथ दोस्तों आपको लेना है। आधा चम्मच के हिसाब से भी ले सकते हैं, छोटे चम्मच है तो 1 चम्मच का इस्तेमाल आप कर सकते हो। इसके साथ साथ एक आदत बना लें आप, जिससे भी लहसुन शूट करता है दोस्तों। याद रखें, अगर 1 से 2 कली लहसुन आप सुबह खाली पेट में लेके 2 गिलास नॉर्मल पानी पी सकते हो, तो इससे लाजवाब इलाज दोस्तों और कुछ नहीं है। 3 महीने के अंदर घुटना ऐसे रिपेयर होगा दोस्तों, सिर्फ लहसुन से। एंटीसेप्टिक, एंटीबायोटिक, एंटी इन्फ्लेमेटरी, हर तरह का गुण दोस्तों उसमें है। इतना बढ़िया नेचुरल पेन किलर है आपका। कहते हैं कि एक लहसुन में 101 बीमारी को दूर करने का दोस्तों क्षमता है। सिर्फ अगर आपको एसिडिटी वगैरह नहीं होती है
तो 2 लहसुन का कली आप चबा के खा लें और 2 गिलास पानी दोस्तों पी लें। चमत्कार रिजल्ट आएगा, लाजवाब रिजल्ट आएगा। रामबाण उपाय दोस्तों आपको कहता हूं। इसके साथ साथ दोस्तों नीम और अरंडी के तेल को बराबर मात्रा में मिलाकर हल्का गर्म कर लें। फिर इस तेल से सुबह शाम जोड़ों पर दोस्तों हल्के हाथ से मालिश करें। इससे घुटने की दर्द में दोस्तों तत्काल आराम मिलेगा। सुबह शाम 2 बार आपको करनी है, कम से कम आप इसको 2 से 3 महीना दोस्तों करो। इसके साथ साथ दोस्तों कहा जाता है, अगर आप गेहूं के दाने से, यानी चावल और गेहूं का दाना जैसे होता है ना छोटा, चूना दही के साथ अगर मिलाकर दिन में दोपहर में 1 बार आप ले लें और लगातार कम से कम 2 से 3 महीने तक अगर आप लें, तो आपको कमर की दर्द, आपकी घुटने की दर्द, आपको एंकल की पेन, ये सारी चीज़ें ठीक हो जाएगा। उसके साथ साथ आपके हड्डी भी दोस्तों मजबूत होंगे। पहले ज़माने में लोग पान में चूना वगैरह लगा के खाते थे और उससे उनको फ़ायदा भी होता था। तो लगातार आपको अगर सेहतमंद रहना है, अपने हड्डी को मजबूत कर रहा है, तो आर्टिफिशियल कैल्शियम खाने से बेटर है दोस्तों बहुत लो डोज चूना, जो खाने का चूना होता है, अच्छे क्वालिटी का चूना अगर आप लोगे और आपको कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं हो रही है, आपको स्टोन वगैरह नहीं है, तो आप इसका भरपूर इस्तेमाल करें दोस्तों। इसका ज़बरदस्त लाभ होगा और करोगे तो पाओगे। कम से कम 3 महीने का दिमाग में एक टारगेट लेके चलें। इसके साथ साथ जो एक्यूप्रेशर का मेरे कई कम से कम 7-8 वीडियो तो अभी तक बन चुके हैं सिर्फ आपके घुटने दर्द के लिए, उसको ज़रूर देखें। मेरी जो किताब है माई हेल्थ इन माई हैंड, उसको आप ऑनलाइन अमेजन से मंगाएं। 2500 उसमें ऐसे टिप्स हैं जिसका आप इस्तेमाल करें घर बैठे, बिना दवाई के अपने आप को दोस्तों सेहतमंद रखें। बहुत ज़्यादा अगर दिक्कत होती है तो आप मुझे व्हाट्सएप करके अपना रिपोर्ट वगैरह भी भेज सकते हो और सलाह भी दोस्तों ले सकते हो। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।